Hey guys, we are back with another prank. and the prank is क्या कर रहा है? भाई भाई ये क्या बात हुई? सॉरी, यही तो प्रैंक है यार। अरे यही तो प्रैंक है क्या? प्रैंक है। हेलो भाई एक्सक्यूज मी, नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन कौन सा? अच्छा, प्रैंक वाला है क्या? नहीं भाई, प्रैंक तो जा यार, भाई मिलते वाले। यहाँ पे नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन कौन सा होगा? अच्छी क्यों बना रहे हैं यार? अरे यार, तो हमारे दिल्ली वाले चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है? Awesome reaction. Bro, excuse me, metro station nearest. भाई हौज खास। कहाँ पे? हौज खास। So sorry. देर था क्या? हाँ? देर था क्या? Excuse me भाई, यहाँ पे वो नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन बताओगे आप? नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन हौज खास। बताओ तो सही भाई। कहाँ पे क्या बोल रहे थे भाई? यहाँ से कैसे जाना पड़ेगा? ग्रीन पार्क कहाँ से? यहाँ से यहाँ से आप बाहर जाएंगे ना, बैरियर क्रॉस करके वहाँ से आपको डायरेक्ट ऑटो मिल जाएगा ग्रीन पार्क में। यहाँ से मतलब बाय फुट रास्ता नहीं बनेगा। बाय। मेट्रो स्टेशन का मेट्रो चलेगा। हाँ, पीछे कर सौरभ। स्टार्ट हो गया। Hey guys, we are दिल्ली वाले। Hope you guys enjoyed this prank and please guys like, share, subscribe to our channel and ये हमारी टीम है guys।